अपने इंडिया के पास भाई एक ऐसा लेक है जो कि 34 किलोमीटर स्क्वायर जितना बड़ा है और जिसके अंदर स्कूल आई हुई है, जिसके अंदर लोग रह भी रहे और जिसके पास खुद की पोस्ट ऑफिस है, खुद के रेस्टोरेंट्स है, खुद का गार्डन है। ऐसा लेक कौन सा है पता है? जिसका नाम है दाल लेक और वो आया हुआ है कश्मीर के अंदर और जिसके पास खुद की बस्ती है। आप लोग हाउस बोट जानते ही होंगे। हाउस बोट जो है वहां के लोग ही खरीद सकते हैं, इवन दो वहां के लोग जो बस्ती वाले लोग हैं लेक के अंदर ही फार्मिंग करते हैं और उनको कहीं पर भी बाहर जाना होता है तो वो ही अपनी शिकारा लेके श्रीनगर तक जाते हैं। श्रीनगर वाले लोग दाल लेक के अंदर नहीं आ सकते और दाल लेक वाले लोग जो है वो श्रीनगर के अंदर रहना पसंद नहीं करते। तो भाई अगर जब भी आप जाओ ना कश्मीर तो थोड़ा सा ज्यादा टाइम निकाल कर एटलीस्ट उनकी बस्ती घूम लेना, उनके रेस्टोरेंट के अंदर खाना खा के आना और प्लस उनकी एक फेमस आइटम है जिसका नाम है नदरू। बहुत ही स्वीट होती है, बड़ा मजा आएगा। विंटर के अंदर तो भाई ये दाल लेक जो है वो पूरा जम भी जाता है, लेकिन उसका भी एक